देखो, क्या आपने कभी बिजली के बिना चलने वाला फ्रिज देखा है? अगर नहीं देखा है तो आज हम बिना बिजली से चलने वाला फ्रिज बनाएंगे। सबसे पहले एक बड़ा सा स्टील का ड्रम लेंगे और उसमें पानी भर लेंगे। पानी भरने के बाद उसके अंदर एक कटोरे को रस्सी के सहारे बांधेंगे जिसमें पानी भरा होगा और उसमें हिरण का मूर्ति डाल देंगे और रात के समय आकर देखेंगे कि कटोरे के पानी फ्रिज हुआ है या नहीं। सुबह होने के बाद कटोरे को निकाल लेंगे और ड्रम के ऊपर जमे बर्फ को तोड़कर अंदर का पानी बाहर निकाल लेंगे। स्टील वाले ड्रम पर गर्म पानी डालेंगे ताकि हमारा जमा हुआ फ्रिज बाहर आ सके। फ्रिज को बाहर निकालकर उसके ऊपर के कोर को टांगी के मदद से प्लेन करेंगे। प्लेन करने के बाद जितना भी सामग्री होगा उसे हम इस फ्रिज के अंदर डाल देंगे। अब जो कटोरे के अंदर जमा हुआ बर्फ है उसे लाकर फ्रिज को बंद कर देंगे। लीजिए, तैयार है आपका बिना बिजली वाला फ्रीजर।